أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ وَمَن बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए आलम नुजूम जवाहिर के किरदेगार, मुझको भी गिरह शाम सहर खोलना सिखा, पलकों पे मैं भी चांद सितारे सजा सकूं, मीज़ान खस में मुझको गोहर तोलना सिखा। अब जहर जायक़े हैं ज़बान हरूफ के, इन जायक़ों में खाक के शिफा घोलना सिखा। दिल मुब्तला है कब से अजाब सुकूत में, तू रब नुत्क लब है मुझे बोलना सिखा। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद सलमान गुल। दूसरा रोज़ा आज इख्तियार कर लिया है पाकिस्तान के बाशिंदों ने और इफ्तार करने जा रहे हैं। ये घड़ियां, ये साथें जो रमज़ानुल मुबारक की हमारे बीच हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब ताला छमा छम रहमतों की बारिशें फरमा रहा है अपने बंदों पर, और छमा छम रहमतों की बारिशें हैं ARYQ TV पर, जो ARYQ TV ने अल्हम्दुलिल्लाह कुरान की तिलावत के साथ इस ट्रांसमिशन का आगाज़ किया है। और इससे कबल भी जो ट्रांसमिशन होती रहीं उनमें भी तिलावत कलाम मजीद फ़ुरक़ान हमीद सुनाई देती रही। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा वतीरा है। इस बरस हमारी हत्तुल विसा ये कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा कुरान का पैगाम रमज़ानुल मुबारक में लोगों तक पहुँच सके और बज़्मे उलमा में, बज़्मे इल्म आगही में लोगों को रूशनास कराया जाए उन मसाइल से जो जहनों में खलिश बन कर रहते हैं मगर सुलझाई नहीं देते। जब आप उस ट्रांसमिशन का हिस्सा और उस सेगमेंट का हिस्सा बनते हैं तो आपके बहुत सारे मसाइल अल्हम्दुलिल्लाह शरीयत मुताहरा की शफाफ रोशनी में हल हो जाते हैं। एक मरतबा फिर मुकाबला है उसने नात के साथ नेमत इफ्तार का हुआ है आगाज़, और मैं हूँ आपका मेज़बान से ये सलमान गुल। रफ़ीक़ सफ़र मेरे साथ जो मुनसिफ़ीन हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो यूँ तो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, लेकिन आज एक मरतबा फिर मैं जो है वो पेश करता चलूँ इनका तारुफ़। सबसे पहले मेरी नशिस्त पर मेरे राइट हैंड पर तशरीफ़ फरमा है प्राइड ऑफ पाकिस्तान जनाब अलहाज
قاری محمد وحید ظفر قاسمی صاحب تشریف فرما ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعزاز گرامی قاری صاحب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آج بھی بچوں کی سرپرستی فرمائیں گے آپ انشاءاللہ. انشاءاللہ دوسرا آڈیشن راؤنڈ ہے. اور ناظرین گرام دوسری نشست پر تشریف فرما ایک اور الحمدللہ ہمارے ارض وطن کا فخر وہ ہستی ماشاءاللہ کہ جن کی نعتیں دنیا بھر میں گونج رہی ہیں دلوں میں گھر کیے ہوئی ہیں جناب الحاج سید سبیع الدین سبیع رحمانی صاحب تشریف فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شاہ صاحب مزاج گرامی آج بھی تشریف لائے ہیں انشاءاللہ. بچے جو ہے وہ بعض اوقات گھبرا سے جاتے ہیں جب آپ بہت زیادہ مطلب کوئی ایکسپریشن نہیں دے رہے ہوتے تو بچے یہ سوچتے ہیں کہ شاید جو ہے انکل کو برا لگ گیا ہے کوئی نہ کوئی بات. تو آج بھی بچوں پر جو ہے شفقت اور دست شفقت وہ جو ہے متواتر ماشاءاللہ برسہ برس سے ہے. اس برس بھی ہماری کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ نرمی بڑھتی جائے تاکہ بچوں کو زیادہ حوصلہ ملے. اور ہمارے ساتھ ماشاءاللہ ہماری تیسری نشست پر تشریف فرما اسی ادارے کے میں نے آپ سے عرض کیا تھا نہ صرف کار فرما بلکہ نعت خوانی اور نعت خوانوں کو کس درجہ پہ الحمدللہ لے جا کر کے انہوں نے گروم کیا ہے, کتنا ان کے اندر جو ہے وہ تیاریاں اور تیاریوں کی لگن پیدا کی ہے نعت کو پڑھنے کا ادب سلیقے اور قرینے ماشاءاللہ. اے آر وائی کیو ٹی وی سے بیہائنڈ دی سین سکھانے والی ایک شخصیت محمد عامر فیاضی صاحب تشریف فرمائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مزاج کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ سب اللہ کا شکر. آپ احباب کی تینوں کی اگر اجازت ہو تو پہلا بچہ پیش کیا جائے. ناظرین کرام آج بھی تین بچوں نے ہمارے ہاں حصہ لیا ہے, سیکنڈ آڈیشن راؤنڈ ہے اور اس میں تین بچوں میں سے ایک بچہ ہو جائے گا سلیکٹ, دو بچے ایلیمینیٹ ہو جائیں گے اس سفر میں آگے نہیں بڑھ پائیں گے. لیکن 10 روز تک روزانہ جو ایک ایک بچہ اس مقابلے میں یعنی کہ اس مقابلے کے اس آڈیشن راؤنڈ میں آپ یوں کہہ لیجئے کہ ایک بچہ جو سلیکٹ ہو کر آگے نکلے گا سلیکشن راؤنڈ سے ہوتا ہوا سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر جائے گا. وہ بچہ جو آج سلیکٹ ہو جائے گا وہ ڈائریکٹلی سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر جائے گا اور دو بچے جو آج سلیکٹ نہیں ہو پائیں گے ان کا سفر یہیں پر ختم ہو جائے گا. تین بچوں نے آج بھی الحمدللہ شرکت کی ہے ہمارے اس ایوان میں. سید عبدالباسط عمر ہے 12 سال حیدرآباد سے ان کا تعلق ہے, آج انشاءاللہ یہ بھی نعت پیش کریں گے. ان کے ساتھ تشریف فرما ہیں طوبہ شعیب جن کی عمر ہے 12 سال اور انشاءاللہ طوبہ بھی آج اس مقابلے میں بڑی تیاری کے ساتھ یہاں بیٹھی ہوئی ہیں. محمد طلحہ رضا کا حوصلہ بھی بلند ہے, عمر 12 سال ہے, کراچی سے ان کا تعلق ہے, طوبہ کا تعلق بھی کراچی سے ہے. تینوں بچے آج حضور کی بارگاہ میں مدح سرائی کا شرف حاصل کریں گے لیکن الحمدللہ عالمگیر شہرت یافتہ ثناخواں یہاں موجود ہیں اور ان کی سماعتوں سے بچ کر نکلنا یقیناً محال ہوتا ہے مگر بڑی نرمی برتتے ہیں, بہت شفقت کے ساتھ بچوں کو بڑے پیار کے ساتھ سمجھا بھی رہے ہیں. دیکھا ہے آج اس سیکنڈ سلیکشن راؤنڈ میں ابتدا ہوتی ہے مقابلہ حسن نعت کی سید عبدالباسط کی آواز کے ساتھ. آئیے سید عبدالباسط یہاں پر تشریف لے آئیں. سید عبدالباسط کی نعت کے ساتھ ہو رہا ہے آغاز. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ بچہ آج کے اس سلیکشن راؤنڈ میں سلیکٹ ہو پاتا ہے, اس دوڑ میں آگے بڑھ پاتا ہے یا نہیں. جی بیٹا بسم اللہ الرحمن الرحیم. قطرہ مانگے جو کوئی تو سے دریا
बदे खजरा माशाल्लाह बेटा माशाल्लाह। सैयद अब्दुल बासित साहब माशाल्लाह ये जो बरखुरदार हैदराबाद से तशरीफ़ लाए हैं, कारी वही ज़फ़र कासमी साहब, इन्होंने कैसा पढ़ा सैयद अब्दुल बासित? बासित ने मेरे लिहाज से अच्छी आवाज़ इनकी है और उसमें जान भी है, ठीक है, और पढ़ते भी अच्छे हैं, लेकिन अदायगी में थोड़ा इनका कमज़ोरी है, ठीक है। जैसे इन्होंने जब शुरू किया तो कहा कतरा मांगे जी, तो कतरा नहीं है कतरा, ठीक है, ठीक है, बड़े काफ से। और तमन्ना, तमन्ना जब आपने कहा तो उसको ज़रा थोड़ा सा उठा के कहें तो अच्छा है ना, ठीक एक है। तो तमन्ना जी, एक तमन्ना, ठीक है, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। और दूसरे लायक, लायक नहीं होता, लायक, लायक बड़ा काफ से है, ठीक है। तो अदायगी में इनके थोड़ी से बाकी पढ़ने के अतबार से बाकी पढ़ने में ठीक है, ठीक है। कारी साहब सैयद सबीउद्दीन सबी रहमानी साहब क्या फरमाइएगा? अब्दुल बासित, बासित के बारे में कारी साहब ने जितनी बातें जिक्र कर दी हैं वो बिल्कुल सही हैं, ठीक है, लेकिन इसके बावजूद इसके यहाँ कॉन्फिडेंस और इसके पढ़ने का जो स्टाइल है वो उसकी फोर्स है, और ये अगर मजीद मेहनत करेगा तो बहुत अच्छा पढ़ने वाला बनेगा। क्या बात है भाई आमिर फैयाजी, सैयद अब्दुल बासित कैसा पाया? बासित उम्र के लिहाज से कलाम का इंतखाब सबसे पहले तो उन्होंने बहुत अच्छा किया, ठीक है। फिर उसकी तरन्नुम जो अंदाज, बस वो अदायगी का जो एक मसला है इनके पास, कारी साहब ने तो तमाम चीज़ों पे रोशनी डाल दी, लेकिन ठीक है मुझको कुछ और ना दे, और नहीं है और ये एक इनकी लहजा हदाई के अतबार, बिल्कुल सही फरमाया, ठीक है, तो बच्चों को, आने वाले बच्चों को भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि उन्हें बड़ी एहतियात के साथ और लफ्ज़ों की अदायगी का बड़ा ख्याल कीजिएगा कि यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह माहिरीन बैठे हुए हैं, माहिर असातज़ा बैठे हुए हैं जो ख़ुद अहले ज़बान भी हैं और जिन्होंने न सिर्फ नात ख्वां बल्कि नात ख्वानी पर भी अल्हम्दुलिल्लाह अपने असरात छोड़े हैं। तो मैं ये समझाना चाहता हूँ कि बच्चे जो आने वाले बच्चे हैं सेकंड राउंड्स में, आने वाले अनदर राउंड्स में, उन्हें पूरी तैयारी के साथ आना है। ख़ास तौर पर आप अपनी प्रोनंसिएशन यानी हदाई जो है, आपकी अदायगी जो है, उसका बहुत ज़्यादा ख्याल करते हुए तशरीफ़ लाइएगा। एक वक्फा हल हुआ चाहता है नातिया मुकाबले में और नेमत इफ्तार का ये पहला सेगमेंट है। एक बच्चे ने पढ़ लिया, दो बच्चे बाकी हैं, आपको हमारे साथ जुड़े रहना पड़ेगा। मैं मिलता हूँ आपसे ब्रेक के बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। खुशामदेद नाज़रीन, मुकाबला है उसने नात नेमत इफ्तार, शान रमज़ान की इस बड़ी अजीम और हसीन ट्रांसमिशन का हिस्सा है ये नेमत इफ्तार, जिसमें मैं आपका मेज़बान सैयद सलमान गुल 30 रोज़ तक आपकी खिदमत पर मामूर रहूँगा। मेरे साथ असातज़ा भी इंशाल्लाह गाए बगाए आपको नज़र आएंगे 30 रोज़ तक। कारी साहब ने तो मुझसे वादा कर लिया कि ये मेरा साथ नहीं छोड़ेंगे, अब अल्लाह साथ रखे कारी साहब के, हमारा आपका साथ रहे। और माशाल्लाह इस बरस तो सभी भाई ने फिर करम फरमा दिया, बावजूद मसरूफियात के आप तशरीफ़ लाए हमारी सरपरस्ती फरमाने के लिए, अल्लाह आपका साया हम पे दराज रखे। और इस बरस सबसे ज़्यादा ख़ास करम हमारे आमिर फैयाजी भाई ने फरमाया जो अल्हम्दुलिल्लाह आकर बैठ गए, आते हैं लेकिन कभी स्क्रीन पर आने से बहुत ज़्यादा जो है दूर रहते हैं, और इस बरस इन्होंने जो है हमारी रिक्वेस्ट को पूरा किया। अल्लाह ताला इनको भी दराजी उम्र बिल खैर अता फरमाए। तीन बच्चे हैं, सैयद अब्दुल बासित ने पढ़ लिया है नाजरीन, और तूबा शुएब बाकी हैं। अगर मेरे जजेस मुझे दें इजाज़त तो तूबा शुएब को पेश करूँ। जी तूबा बेटा आइए अपनी जगह पर और रोस्टम पर फ़ौरन फ़ौरन आ जाया करें ताकि जो है वक्त भी बचे और आपको थोड़ा ज़्यादा पढ़ने का मौका मिले। तूबा शुएब क्या सुना रही है हमें? ठीक है बेटा, आला हज़रत का कलाम सरताब कदम है, तने सुल्तान ज़मन फूल, बिस्मिल्लाह। वल्ला जो
माशाल्लाह माशाल्लाह आमिर भाई सलाम है आपको। ऐसे ऐसे अनमोल नगीने आपने चुने हैं माशाल्लाह। और आज ये भी एक माशाल्लाह मुनफरिद बात है कि इब्तदा ही माशाल्लाह मजबूत आवाज़ों से हो रही है, वो बच्ची जिससे इतनी तवक्कात नहीं की जा सकती थी। अब ये जो है ना, मेरा अपना एक ख्याल है कि बहुत उम्दा आज बच्चों ने, उसने भी पढ़ा, इन्होंने भी पढ़ा, लेकिन जजेस जाहिर है उन्होंने ही देखना है, उन्होंने ही बताना है। तो सबसे पहले कारी भाई ज़फ़र कासमी साहब, तूबा ने, तूबा की आवाज़ अच्छी है, ठीक है, और लेकिन ये ज़रा थोड़ा सा अगर और प्रैक्टिस करें ये, ठीक, क्योंकि इनमें प्रैक्टिस की मुझे कमी लग रही है, ठीक है, प्रैक्टिस करें तो, और दूसरे एक दो जगह ये ज़रा सुर से नीचे उतरी हैं, ठीक है, लेकिन बारह की आवाज़ बहुत अच्छी है, पढ़ने का अंदाज़ अच्छा है और अदायगी भी अच्छी इन्होंने की, बिल्कुल ठीक है। अलहाज सैयद सबीउद्दीन सबी रहमानी साहब तशरीफ़ फरमा है, काफ़ी मेरी हजरत से केमिस्ट्री भी मैच होती है। इजाफी लहर बंदियों के साथ आज जो एक सुनाई दिया मामला, तूबा ने अपनी उम्र के और ज़ाहिर है कि बच्चे रोज़ा रख के इस वक्त नाशरी पढ़ लें, ये भी जहन में रखना चाहिए। लेकिन तूबा ने जिस कलाम का इंतखाब किया वो भी आसान कलाम नहीं था, उसको सही तलफ़ के साथ अदा करना भी एक महाज था। दूसरा ये कि जिस धुन को, ख़ास तौर पे इस धुन को पढ़ते वक्त, चूँकि अंतरे के बाद जब बेस में जाता है पढ़ने वाला, वहाँ ख़ुद को कायम रखना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस उम्र की बच्ची अगर बेस में जाकर ख़ुद को इस तरह कायम रख रही है सुर को, और एक एक लफ्ज़ पर वो सहूलत से, खूबसूरती से अदा करते हुए, बल्कि बाज़ जगह मेलोडियस होते हुए गुजरी है, क्या बात है। मैं समझता हूँ कि इसने अपनी उम्र से बढ़कर काम किया, बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह। और तहे ज़मीन जब आवाज़ नीचे जाने लगती है, उस ढाल चाल में वस्ते हलक से अदायगी इत्र, ये भी एक मैं समझता हूँ आप महाज, मुझे बहुत मुनासिब लगा लफ्ज़ इस पर। आमिर फैयाज़ी भाई, पहले तो ये बताएं कि ऐसे ऐसे बच्चे आपने जो चुन लिए, तो यकीनन इसके पीछे भी कोई ना कोई कमाल जो है ना छुपा हुआ है। कैसे ये बच्चे, ये टैलेंट जब आपके पास आया, इतना सारे बच्चे बहुत सारे हुए, तो फिर उस वक्त एक मुश्किल तो पेश आई होगी इनको चुनते वक्त। असल में सलमान भाई, मसला ये है कि ये लम्हा जो, और ये वक्त जो होता है ना ऑडिशन का, जी उसमें असल में इतने लोग मौजूद होते हैं, फिर सबकी रिक्वेस्ट ये होती है, सबकी ख्वाहिश ये होती है कि हमारा बच्चा सबसे अच्छा हो। जाहिर हर वालदैन जो है ना वो यही समझते हैं सब वालदैन के उनका बेटा सबसे बेहतर। अच्छा, यहाँ पे मसला ये है कि अच्छे बच्चों को निकालना भी एक बड़ा इम्तिहान है। सही बात, कोशिश करते हैं, लेकिन अच्छा इस बच्ची ने अच्छा बहुत अच्छा पढ़ा, लेकिन बेटा आप उसको ज़रा, आपने जो है ना शेर में जो गलतियाँ करी हैं ना वो बड़ी गलत की हैं। एक तो बदन है, आपने शायद नोट नहीं किया, और अच्छा, तेरे हाँ, गुल का पसीना, मेरे गुल का पसीना नहीं है, तेरे गुल का पसीना मिल जाए अगर मुझको, वो मेरे गुल है, मेरे गुल, मेरे गुल जो मिल जाए जी, मेरे गुल का। लेकिन बदन की उन्होंने गलती, बदन की मैंने नोट नहीं किया होगा, वो आखिर में जो आपने शुरू में जो आपने अस्थाई पढ़ी है ना, उसमें आपने बदन नहीं पढ़ा, वो बदन है, लफ्ज़े बदन है वो। बाकी ओवरऑल पढ़त क्या था? पढ़त के हिसाब से तो बहुत अच्छा माशा, कॉन्फिडेंस के साथ पढ़ा है बच्चे, कॉन्फिडेंस के साथ, और अच्छा मजबूत आवाज़ है माशाल्लाह। आज इंतखाब है, पहला बच्चा भी जो आपने चुना है अब्दुल बासित, वही माशाल्लाह बड़ी आवाज़ के साथ था, बच्ची की आवाज़ भी बड़ी है माशाल्लाह। तीसरा बच्चा अगर मेरे ख्याल से भाई उसको पढ़ा दिया जाए, पढ़वा दें फिर उसके बाद, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक, इजाज़त है, ठीक है जनाब। तीसरा बच्चा मोहम्मद तलहा रजा, जल्दी से बेटा रोस्टम पे तशरीफ ले आएँ। अब ये रोस्टम करेगा फैसला कि आपने इस मुकाबले में आगे बढ़ना है या आज हम और आप
एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे। बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह, बहुत खूब। नाज़रीन इकराम, ये था तीसरा बच्चा, ये जो मुकाबला है उसने नात के सिलेक्शन राउंड का तीसरा और आखिरी बच्चा था, लास्ट कंटेस्टेंट था, इसने कैसा पढ़ा। सबसे पहले मैं कारी साहब से जानना चाहता हूँ, और यकीनन सभी भाई वाली बात जो है वो मलहूज रहती है कि छोटे छोटे बच्चे हैं और रोज़ा भी रखा हुआ है और फिर उसमें नात खानी सिलेक्शन राउंड। कारी साहब ज़रा शफ़क़त फरमाइएगा। तलहा रज़ा, इनके मैं तो सबको बल्कि ये कहूँगा कि माशाल्लाह इतनी उम्र में इतना अच्छा पढ़ना सबका जी बहुत अच्छा है, और इन्होंने अच्छे अच्छे मतलब कलाम के इंतखाब भी अच्छे किए हैं, और साथ में ये कि तलहा रज़ा की आवाज़ थोड़ी सी मुझे सख्त लगी पढ़ने में थोड़ी सी, ठीक है, और दूसरे कि थोड़ा कहीं कहीं सुर से भी उतरे हैं थोड़ा सा। जी बिल्कुल सर। तो बहरहाल कोशिश अच्छी की इन्होंने, और अगर ये और पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह और अच्छा। क्या बात है कारी साहब, मेहनत की ज़रूरत है अभी, आपकी मोहब्बतों के ज़ेर असर जो है इंशाल्लाह पहला ये सिलेक्शन बल्कि दूसरा सिलेक्शन राउंड। सभी भाई, बच्चा मोहम्मद तलहा रज़ा कैसा पाया आपने अपने मुताबिक? तलहा ने अच्छा पढ़ा है अपने अपनी उम्र और अपनी पढ़त के हिसाब से, लेकिन दो तीन बातें हैं, इनके इस पर मुकम्मल गिरफ्त नहीं थी, प्रैक्टिस नहीं थी, ठीक है। दूसरी बात यह कि धुनों को इंतखाब करते हुए हमेशा अपने गले की रेंज का अंदाज़ा कर लेना चाहिए। हाँ, डेफिनेटली हर आदमी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फसी वाला गला नहीं देता। सही बात है, सही। और ये बच्चा मुझे फसीउद्दीन से मुतासिर मालूम होता है, सही, इसलिए सुरों का भी बस जगह इस्तेमाल मसाइल पैदा कर गया। अल्लाहु अकबर। तो बहरहाल अल्लाह ताला कामयाब करे। ठीक है सभी भाई, बहुत खूबसूरत और बड़ी जो है अच्छी आपने जो है वो रहनुमाई की बच्चे की। आमिर फयाजी भाई, ये एक इस पर भी आपको दाद तो देनी पड़ेगी कि कल जो बच्चे थे वो सब तकरीबन एक दूसरे के कम्पिटेटर नज़र आए, और आज जब आपने मतलब पढ़ने वाले मतलब ज़्यादा बेहतर पढ़ने वाले बिठाए तो तीन के तीन वैसे ही बिठाए, और जब आपने कम थोड़े कमज़ोर पढ़ने वाले बिठाए तो तीन के तीन वैसे बिठाए, मैं इस पर आपको हाईली अप्रिशिएट करता हूँ। और इसके अलावा मोहम्मद तलहा रज़ा, तलहा का असल में प्रॉब्लम ये है कि बच्चा थोड़ा सा कन्फ्यूज नज़र आया मुझे, ये मेरा ख्याल प्रेशर ले गया साहब का, जो इससे पहले जो बच्चों अब आप जैसे जजेस बैठे होंगे प्रेशर तो नहीं लेगा, हमारा प्रेशर नहीं है, प्रेशर पढ़ने वालों का है, रोज़ा भी पढ़ के जा चुके हैं पिछले जो दो बच्चों का। हाँ, इनके इनसे पहले जो बच्चों ने पढ़ा तो उसका प्रेशर बच्चा ले गया। अच्छा, फिर इसमें जो है ना सुर का थोड़ा सा प्रॉब्लम रहा है, बिल्कुल शुरू कहाँ किया फिर एकदम सुर से। अच्छा, आप भी ये एक्सपेक्ट कर रहे होंगे मेरी मेरी तरह कि ये पढ़ जाएगा, पढ़ जाएगा, ये था कि जब इसने अंतरा लिया ना तो मुझे उम्मीद थी कि ये अंतरा ऊपर आराम से लेगा, अच्छे अंदाज से अदायगी करेगा, लेकिन रेंज है उसके पास। हाँ रेंज है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बहरहाल मुकाबला है भाई, एक सख्त मुकाबला है, इसमें तो प्रेशर तो सबने लेना। अच्छा, आपने तीनों को पहले भी सुना हुआ है, मैं चाहता हूँ एक ही जुमले में ये भी बताइएगा कि पहले पढ़ने में इनके और अब पढ़ने में
तो कहीं कमजोरी उस वक्त जब ये ऑडिशन देने आया तो उसमें इनका कॉन्फिडेंस बहुत बहाल नजर आया, बड़े अच्छे अंदाज से इन्होंने ऑडिशन दिया। टेलीविजन का भी एक अपना, लेकिन अब लाइव ट्रांसमिशन है इसमें तो जाहिर बात है दुनिया देख रही है इस वक्त, और गलती की फिर गुंजाइश भी नहीं। वहाँ तो ये था ना कि मैं बैठा हुआ हूँ और चंद लोग बैठे हुए हैं, पूरी दुनिया देख रही, करोड़ों लोग देख रहे हैं। बिल्कुल सही। नाज़रीन इकराम, इन्हीं खूबसूरत कलिमात पर मुकाबला है हुस्न नात के सेकेंड सेलेक्शन राउंड में, दूसरे ब्रेक का वक्त हुआ है और इसके बाद लास्ट सेगमेंट में मैं हाजिर होऊंगा और इंशाल्लाह उस सेगमेंट में हमारे तीन तीन सनाखान यहाँ मौजूद हैं। फैसले के साथ साथ आज दो सनाखानों की मैं चाहता हूँ नात शामिल की जाए और आपको सुनाई जाए। हम सब इंशाल्लाह महसूस होंगे हुजूर के जिक्र से, अभी मट्टी न छलकी थी, अभी मट्टी न खनकी थी, अभी पानी न छलका था आका, मगर बज़्मे अनासिर में तेरे होने का चर्चा था। एक ब्रेक के बाद हाजिर होता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। खुशामदीद नाज़रीन, मुसर्रतों का दौर दौरा है क्योंकि माह रमज़ान अल मुबारक आ चुका है, पहले रोज़े को उससे कबल और अब दूसरे रोज़े में भी हम दाखिल होकर भी अब तक मुबारकबाद के पैगामात मौसूल हो रहे हैं, मुबारकबाद के पैगामात एक दूसरे को दे रहे हैं। जो नया सामने आ रहा है उसको रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद या अशरा रहमत, दरअसल मुबारकबादियों के सुनने और देने में ही गुजर जाता है, फिर अशरा मगफरत आता है और फिर अल्लाह ताला जहन्नम से आज़ादी का अशरा हमें मुयस्सर फरमाता है। और इस तीनों अशरों के मुनासबत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो हमें एक दुआ मिली है जो नमाज में भी हम अक्सर पढ़ा करते हैं, उस दुआ को शामिल हाल रखा करें कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन नार। तीनों अशरे इसमें सुनाई देते हैं, अशरा रहमत जिसमें हम अपनी दुनिया की भलाई मांगते हैं, अशरा मगफरत और जहन्नम से आज़ादी का अशरा। तीनों जजेज़ हमारे सामने मौजूद हैं और तीनों बच्चों का फ़ैसला भी मेरे पास मौजूद है, लेकिन उस फैसले को सुनाने से पहले मैं चाहता हूं कि पहले हम आज सैयद सबीहुद्दीन सबी रहमानी साहब से जो है एक नात सुने। आज सैयद साहब हमें क्या सुना रहे हैं मुझे पता चल, सुनाता हूँ जी, सुना दीजिए। مستند ہو میرے اتنی تو غلامی آقا میں بھی ہو आ
दीने सुभान अल्लाह। मैं सोचता हूँ मैं कहाँ, नाते नबी कहाँ, सरकार का करम है काविश मेरी कहाँ। बहुत खूब सभी भाई, क्या बात है। आमिर फैयाजी भाई, आज आपसे भी जो है ना एक शेर सुनना है, और मैं चाहता हूँ कि उसके बाद मैं रिजल्ट अनाउंस करूँ। बस एक शेर आप भी सुना दें। बिस्मिल्लाह। क्या बात है, आज आपने अमजद साबरी की मरहूम की भी याद दिला दी। अल्लाह ताला उसकी कब्र पे करोड़ों रहमतों और बरकतों का नुज़ूल फरमाए। अमजद साबरी का आखिरी मरतबा ये पढ़ा हुआ कलाम उनके विसाल से कबल हमें सुनाई देता है, और खूबसूरत अंदाज में माशाल्लाह आमिर फैयाजी भाई ने बड़ी फील के साथ, अल्लाह ताला इनको भी सलामत रखे। इसी तरह नात की खिदमत होती रहे। नाज़रीन इकराम, तीन बच्चों ने मुकाबले में हिस्सा लिया था, और तीन बच्चों में से जाहिर है एक बच्चे ने सेलेक्ट होना है, दो ने एलिमिनेट होना है। नाम अब मैं आप फिर दोहरा देता हूं उन बच्चों के, सैयद अब्दुल बासित, तुबा शुएब, मोहम्मद तलहा रज़ा, तीनों की उम्र 12-12 साल है, और तीन हमारे जजेस ने, मोजिस जजेस ने 30-30-30 यानी टोटल 90 मार्क्स में से इनको नंबर दिए हैं। आउट ऑफ 90 बच्चों को सैयद अब्दुल बासित को मिले 55 नंबर, और तुबा शुएब ने 90 में से लिए 61 नंबर, मोहम्मद तलहा रज़ा को 90 में से मिले 43 नंबर, और इस तरह तुबा शुएब सेमीफाइनल राउंड के लिए क्वालिफाई कर गई हैं। इधर आइए बेटा मेरे पास, तुबा शुएब नाज़रीन निगराम इस मुकाबले उसने नात के सेमीफाइनल राउंड के लिए क्वालिफाई कर गई है, और ये बच्ची इंशाल्लाह सेमीफाइनल राउंड में हमारे साथ होगी। आज की खुशकिस्मत सेलेक्टेड बच्ची जो है, कंटेस्टेंट है, वो है तुबा शुएब। जी बड़े बच्चे, जाइए, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। नाज़रीन निगराम, इन बच्चों के माबेन होता रहेगा 10 रोज़ तक मुकाबला, मैं रोज़ाना एक एक बच्चा सेलेक्ट होता रहेगा, और 10वें रोज़ के बाद 11वें रोज़ होगा सेमीफाइनल राउंड 1, और सेमीफाइनल राउंड 2 होगा 12वें रोज़। ये तरतीब दी है हमारे भाई आमिर फैयाज़
عزیز ہیں, اللہ ان کی محنت بھی منظور و قبول فرمائے. بہت بہت شکریہ قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب آپ کا کہ آج بھی آپ نے ہمیں جوائن کیا اور بچوں کی رہنمائی کی, اور سید صبیح الدین صبیح رحمانی صاحب کل نعت ہی نعت میں آنے کے لیے بھی بڑی نوازش, اور آج بھی آپ نے کرم فرمایا. عامر فیاضی بھائی بہت شکریہ, ایسے ایسے ٹیلنٹ کو آپ نے ہمارے سامنے لا کر رکھا. ناظرین کرام, اب میں بریک پر جو جا رہا ہوں وہ بریک مقابلہ ہے, اس نے نعت سے اختتام کی طرف ہے, اور اس بریک میں آپ سن سکیں گے حکیم عبد الباسط صاحب کو حکمت اور صحت میں. دیکھتے ہیں آج دوسرے روزے میں وہ ہماری کیا حکمت اور صحت میں رہنمائی کر رہے ہیں. بس ایک وقفے کے بعد بزم علم و آگہی میں ہوگی حکیم عبد الباسط کے بعد آپ سے ملاقات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.